हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y27 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके लिए आपको करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आप थोड़ी देर में आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको ना रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि देखिए, आपके मोबाइल फोन का जो ब्लूटूथ होता है, अगर ये किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो आपको इसे ब्लूटूथ को बंद करके रखना है। और आपका मोबाइल फोन का अगर एयरप्लेन मोड अगर चालू होगा तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। ठीक है ना, और अगर आपका मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो आपको अपने फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। तो ये जो 2-3 सेटिंग मैंने आपको बताई है ना, इनमें से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आएगी, तो आपको इन सेटिंग्स को बंद रखना है। तो इन सेटिंग्स को आपको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, अदरवाइज बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फोन के ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे है ना अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लग पाता कि अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर ना कुछ कमियां आने लग जाती हैं। तो आपके फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ अगर दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों आपको यहाँ पर अगला काम करना क्या है कि दोस्तों आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, मोबाइल फोन के स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है, किसी ब्रश से या ठीक है साफ कर लेना है। होता क्या है कि हमारे फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की प्रॉब्लम आती है। ठीक है, तो आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। इस बात का ध्यान रखना है, ज्यादा ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो मोबाइल फोन के स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है। तो आपको इसे हल्के हाथों से साफ करना है, किसी भी कॉटन से या ब्रश से, जो भी है। ठीक है ना, अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ना अगला आखिरी प्रोसेस आपको करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को आपको रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं ना, तब आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज मोबाइल फोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको नीचे की साइड ये सिस्टम पे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे नीचे ये इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन जो है वो रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।